अभी सब्सक्राइब कीजिए बंगेश ऑनलाइन एकेडमी यूट्यूब चैनल को और साथ में बने बेल आइकन को लाजमी दबाइए पश्तो लेक्चर सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बंगेश ऑनलाइन एकेडमी के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक खैर व आफ़ियत से होंगे। आज के इस लेक्चर में हम पश्तो ज़बान में आम बोले जाने वाले जुमले सीखेंगे। चलिए चलते हैं लेक्चर की जानिब। ताली, ताड़ी। ताली दोनों हाथों से बजती है। ताड़ी द्वाड़ोला सुनु सरा वहलेकेगी। ताड़ी द्वाड़ोला सुनु सरा, ताली दोनों हाथों से। द्वाड़ोला सुनो दोनों हाथों। लास हाथ, लासुना जमा है लास की। एक होता है लस, लाम और सीन, जिसका मतलब होता है 10। ये लाम अलिफ ला सीन के साथ लिखा जाता है लास, हाथ। द्वाड़ोला सुनो सरा दोनों हाथों से, वहलेकेगी बजती है। ताड़ी द्वाड़ोला सुनो सरा वहलेकेगी। बचपन, माशूम तोब। इससे मुझे मेरा बचपन याद आ गया। दे सरा माता जमा माशूम तोब را याद शो। दे सरा इससे, माता मुझे, जमा माशूम तोब मेरा बचपन, रायात शो याद आ गया। दे सरा माता जमा माशूम तोब रायात शो। खुद गर्ज, खुद ख्वाह। खुद ख्वाह। आजकल हर शख्स खुद गर्ज है। नन सबा हर कस खुद ख्वाह दे। नन सबा आजकल, हर कस शख्स को पश्तो में कस कहा जाता है। खुद ख्वाह दे खुद गर्ज है। नन सबा हर कस खुद ख्वाह दे। क्या वो अच्छे लोग हैं? आया हागोई ख खलक दी। आया हागोई क्या वो ख खलक दी अच्छे लोग हैं। वो बहुत मेहनती इंसान है। हागा डेर मेहनती इंसान दे। हागा डेर मेहनती इंसान दे। कुछ अल्फाज पश्तो में भी सेम उर्दू वाले ही बोले जाते हैं, जैसे मेहनती इंसान। मेहमान, मेलमा। मेलमा एक के लिए बोला जाता है। जब ज़्यादा हों यानी एक से ज़ायद हों तो फिर मेलमाना कहा जाता है। मेहमान, मेलमाना। मेज़बान को कोरबा कहा जाता है। मेहमान कमरे में सोए हुए हैं। मेलमाना कुटे के उददी। मेलमाना कुटे के उददी। उददी सोए हुए हैं। उदशा सो जाओ। अखबार, व्रजपाणा। व्रज पाणा। वो अखबार पढ़ रहे हैं। हागोई व्रजपाणा लविली लग्यादी। इसको आप यूं भी पढ़ सकते हैं, हागोई लग्यादी
ورسپان الویلی. یہ لاگیادی ہم نے رہے ہیں کے لیے استعمال کیا ہے. ہاغوئی ورسپان الویلی لاگیادی. تمہیں یہ خود کرنا چاہیے. تاتا دا پخپلا کول پکار دی. تاتا دا پخپلا کول پکار دی. میں سیدھا یہاں آ گیا. ز نیغ دلتا راغلم. سیدھا کے لیے پشتو میں دو الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں، نیغ اور سیخ. ز نیغ دلتا راغلم جیسے ہم کہتے ہیں سیدھے کھڑے ہو جاؤ، نیغ ودرے گا. تم اپنا وقت ضائع کر رہے ہو. تد خپل وقت ضائع کوي لګیاي. تد خپل وقت تم اپنا وقت ضائع کوي لګیاي ضائع کر رہے ہو. سست لٹ. سست لوگوں سے بچو. لاٹو خالقونا جان ساتا. لاٹو یعنی جمع ہے لاٹ کی. جب ایک سے زیادہ لوگ ہوں گے تو پھر لاٹو کہا جائے گا. لاٹو خالقونا سست لوگوں سے، جان ساتا بچو. لاٹو خالقونا جان ساتا